أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسعا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ
من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد. حضرات ایک مخلص ایک ہمدرد اور بہت ہی عظیم شخصیت کی عیسیٰ علیہ صاحب کی مجلس ہے. گزارش ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ توحید اللہ فرما کر مرحوم محمد مہدی بکو بھائی کی روح کو ایصال فرما دیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. مرحوم کی زندگی کو آپ بخوبی جانتے ہیں اور ظاہر ہے کہ ان کی زندگی بہت ہی صاف ستھری زندگی گزری, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. خود میں ابھی ان کو تقریباً سن 88-89 سے سیتھل میں جب ہم پڑھتے تھے تو مرحوم اکثر مدرسے کو دیکھنے کے لیے آتے تھے, چونکہ آپ جانتے ہیں انجینئر تھے. اس وقت تو ہمارا بچپنا تھا, لیکن دھیرے دھیرے جب شناسائی ہوئی تو یہ راز کھلا کہ وہ انتہائی مخلص, ہمدرد اور صاحب حیثیت ہونے کے باوجود بہت ہی سادہ زندگی گزارنے والے شخص تھے. بہت زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے, اشعار میں کچھ چیزیں پیش کرنے کی کوشش کی ہے. متقی, پرہیزگار و با صفا و با وفا, متقی پرہیزگار و با صفا و با وفا, وہ محمد مہدی جو تھا عاشق مشکل کشا, وہ محمد مہدی جو تھا عاشق مشکل کشا, کربلا والوں کا عاشق وہ عزادار حسین, کربلا والوں کا عاشق وہ عزادار حسین, یعنی اس سورت سے رحمت میں بھی تھا ڈوبا ہوا, یعنی اس سورت سے رحمت میں بھی تھا ڈوبا ہوا, مشکلوں میں سب کے کام آیا صدا دیکھا یہی, مشکلوں میں سب کے کام آیا صدا دیکھا یہی, واقعی وہ صاحب کردار اہل بیت تھا, واقعی وہ صاحب کردار اہل بیت تھا. اور یہ شعر بطور خاص دیکھیں, بیٹیوں کی تربیت کی جس نے اس انداز سے, اللہ نے ان کو صرف بیٹیاں ہی دی لیکن ظاہر ہے کہ بیٹی ایک عظیم نعمت ہے, اور احادیث معصومین کے تناظر میں یہ اشعار ہیں کہ بیٹیوں کی تربیت کی جس نے اس انداز سے, ان کو اسلامی ثقافت سے کیا آراستہ, ان کو اسلامی ثقافت سے کیا آراستہ. اور یہ شعر بطور خاص دیکھیں, عالمہ بیٹی نہ کیوں ہوتی کہ وہ تھا علم دوست, عالمہ بیٹی نہ کیوں ہوتی, صلی اللہ علیہ محمد علیہ تشریف لے آؤ, ان کو اسلامی ثقافت سے کیا راستہ, عالمہ بیٹی نہ کیوں ہوتی کہ وہ تھا علم دوست, جس بنا پر ہوگا جنت میں وہ نزد مصطفیٰ, جس بنا پر ہوگا جنت میں وہ نزد مصطفیٰ, عیش دنیا سے کوئی رغبت نہ رکھی عمر بھر, عیش دنیا سے کوئی رغبت نہ رکھی عمر بھر, سادگی سے کر لیا تھے زندگی کا مرحلہ, سادگی سے کر لیا تھے زندگی کا مرحلہ, غصہ آتا ہی نہیں تھا بکو بھائی کو کبھی, غصہ آتا ہی نہیں تھا بکو بھائی کو کبھی, سیرت آقا حسن سے درس یہ ان کو ملا, سیرت آقا حسن سے درس یہ ان کو ملا. اور شعر بطور خاص دیکھیں کہ زندگی بھر سامنے رکھی تھی اس نے دوستو,
जिंदगी भर सामने रखी थी उसने दोस्तों सीरते आले मोहम्मद आईना दर आईना, सीरते आले मोहम्मद आईना दर आईना, अकरबा परवर भी और वो दोस्तों का खैर ख्वाह, अकरबा परवर भी और वो दोस्तों का खैर ख्वाह, क्यों ना होता जब मुहिब्बे हैदर करार था। अकरबा परवर भी और वो दोस्तों का खैर ख्वाह, क्यों ना होता जब मुहिब्बे हैदर करार था। बेटियों से कोई पूछे बाप के जाने का गम, बेटियों से कोई पूछे बाप के जाने का गम, दिल ही फट जाता न होता गर गमे करबो बला, दिल ही फट जाता। बेटियों से कोई पूछे बाप के जाने का गम, दिल ही फट जाता न होता गर गमे करबो बला। ये शेर बतौर खास देखें, कब्र में लेकर गया है वो शिफात के लिए, कब्र में लेकर गया है वो शिफात के लिए, आंख में अश्के अजा और हाथ में खाके शिफा, आंख में अश्के अजा और हाथ में खाके शिफा। कदरदां तुम भी हो साबिर उसके जो था वाकई, कदरदां तुम भी हो साबिर उसके जो था वाकई, मेहरबान मुखलिस मतीनो साहिबे सिद्को सफा, मेहरबान मुखलिस मतीनो साहिबे सिद्को सफा। वो मोहम्मद मेहदी जो था आशिक़े मुश्किल कुशा, सलवात बर मोहम्मद व आले। हज़रात चूँकि मुनासिब नहीं है कि मदह आले बैत में कुछ ना पढ़ा जाए, सिर्फ एक मतला और तीन शेर ज़्यादा देखे, शायद किसी लायक हों। बहरहाल हमारा हमारे गम की हैसियत गमे करबला के आगे कुछ नहीं है, और ज़िक्र अहले बैत ही हमारे मरहूमिन के लिए ज़रिया निजात है और शिफात का सबब है। मतलब देखें, चल शेर पा, वो फूरे गम है जो जख्मों को, वो फूरे गम जो जख्मों को रफू करने नहीं देता, वो फूरे गम जो जख्मों को रफू करने नहीं देता, खुशी के साज पर ये कान भी धरने नहीं देता। मतलब आ रहा है, मतलब आप शेर देखें, मेरी माँ ने मेरे ऊपर किया नादे अली का दम, मेरी माँ ने मेरे ऊपर किया नादे अली का दम, हिसारे नाम हैदर अब मुझे डरने नहीं देता, हिसारे नाम हैदर अब मुझे डरने नहीं देता। तारीख के हवाले से शेर देखें, हमारा जर्फ है कातिल को भी शरबत पिलाते हैं, हमारा जर्फ है कातिल को भी शरबत पिलाते हैं, वो अपने घाट से पानी हमें भरने नहीं देता, वो अपने घाट से पानी हमें भरने नहीं देता। और जिस शेर के लिए ये तीन शेर कहे हैं और आपको सहमत दिए, वो शेर देखें, दलीले इस्माइफ हम है सनद इसकी, दलीले इस्माइफ हम इस्माइफहम है सनद इसकी, तुम्हारा इश्क ए आका हमें मरने नहीं देता, दलील इस्माइफहम इस्माइफहम है दलील इसकी, तुम्हारा इश्क ए आका हमें
मरने नहीं देता, हिसारे नाम हैदर अब मुझे डरने नहीं देता। मजीद एक मरतबा सूरह हम्द और सूरह तौहीद का फरमा कर मरहूम मग़फ़ूर मोहम्मद मेहदी साहब की रूह को बख्श दे। और इसी के साथ मैं जनाब ताहिर अली साहब की खिदमत में गुजारिश गुजार हूँ कि वो बारगाह अहले बैत में मंज़ूर नज़राने अक़ीदत पेश फरमाएं। सलवात भेजे मोहम्मद। हाँ मैं भी आज़ादार हूँ और तुम भी आज़ादार। हाँ मैं भी आज़ादार हूँ और तुम भी आज़ादार। बाखर जरा ढूंढो मेरी हम शीर कहाँ है, बाबा का जहाँ सर है यकीनन वो वहाँ है। कह दो उसे आगे है सफ़र और भी दुश्वार, बाखर से यही कहते रहे आबिद बीमार। हाँ मैं भी आज़ादार हूँ और तुम भी आज़ादार। बेटा ये इरादा है खुदा वंदे जली का, बाजारों से अब होगा गुजर बिनते अली का। रोएगा हमें देख के नज़े से अलमदार, बाखर से यही कहते रहे आबिद बीमार। हाँ मैं भी आज़ादार हूँ और तुम भी आज़ादार। असगर की तरह प्यास से बेहाल हुआ हूँ, खासिम की तरह मैं भी तो पामाल हुआ हूँ। अकबर की तरह मेरे भी सीने पे हुए वार, बाखर से यही कहते रहे आबिद बीमार। हाँ मैं भी आज़ादार हूँ और तुम भी आज़ादार। हाँ मैं भी आज़ादार हूँ और तुम भी आज़ादार। ये थे जनाब ताहिर अली साहब। मैं गुजारिश गुजार हूँ जनाब मोहम्मद मुत्तकी साहब की खिदमत में कि वो भी बारगाह इस्मत में मुझसे नजर आना पेश फरमाए। आप उनके इस्तकबाल के लिए नारे सलावत बुलंद फरमाएं। एक नारे सलवात। वादिए शाम से
होकर जो हवा आती है। वादिये शाम से होकर जो हवा आती है, किसी मासूम माँ के रोने की सदा आती है, किसी मासूम माँ के रोने की सदा आती है। क्या यतीमा कोई रोती है पिदर के गम में, क्या यतीमा कोई रोती है पिदर के गम में, कैद खाने से जो आवाज बुका आती है, कैद खाने से जो आवाज बुका आती है, हाय गुरबत के फटा कुर्ता बना उसका कफन, हाय गुरबत के फटा कुर्ता बना उसका कफन, ऐ खुदा ऐसे यतीमों को कजा आती है, ऐ खुदा ऐसे यतीमों को कजा आती है, सर शब्बीर से सजाद ने ये रो के कहा, सारे सारे शब्बीर से सजाद ने ये रो के कहा, फूफी अम्मा के खुले सर से हया आती है, फूफी अम्मा के खुले सर से हया आती है, पुरसा शब्बीर का लेने के लिए मजलिस में, पुरसा शब्बीर का लेने के लिए मजलिस में, एक माँ है जो सरे फर्श अजा आती है, एक माँ है जो सरे फर्श अजा आती है, खूने अब्बा से दिलावर का असर है ये सुहेल, खूने अब्बा से दिलावर का असर है ये सुहेल, खाके मक्तल से जो खुशबू वे वफा आती है, खाके मक्तल से जो खुशबू वे वफा आ
शक्ति है, वादिए शाम से होकर जो हवा आती है, किसी मासूम माँ के रोने की सदा आती है। बिकू भाई मोहम्मद मेहदी साहब, खुदावंद आलम उनके दर्जात बुलंद फरमाए और हम सबको उनके सब्र में वाकई सब्र दे, उनके गम में उनकी मौत का। यह बहुत मरहला है, बड़ा सख्त मरहला है सबके लिए, किसी अजीज दोस्त का, वो भी ऐसे दोस्त का जो बुजुर्गी के बावजूद भी कभी ऐसा नहीं लगता था कि बुजुर्ग हैं, अपने छोटों से भी शफ़क़त के अंदाज से और अपने हम दोस्तों से भी और अपने तमाम आयज़ा से। खुदा उनके दर्जात बुलंद फरमाए। मैं अली नकवी साहब से गुजारिश करूँगा कि वो बारगाह इस्मत में नजराने अकीदत पेश फरमाएँ, आप उनके इस्तकबाल के लिए नारे सलवात बुलंद फरमाएँ। एक सलवार पढ़े मोहम्मद वाले मौलाना मासूद तशरीफ फरमाए। बस एक मतलब दो तीन शेर पेश कर रहा हूँ जल्दी जल्दी समाप्त में। जो आस में जन्नत के तलबगार खड़े हैं, वो दिल में तमन्ना लिए बेकार खड़े हैं, कि जन्नत में कोई दुश्मने शहर जा नहीं सकता, जन्नत में कोई दुश्मने शहर जा नहीं सकता, हर मोड़ पे मौला के आजादार खड़े हैं, हर मोड़ पे मौला के आजादार खड़े हैं, के दुश्मन कोई खैमे की तरफ आ नहीं सकता। दुश्मन कोई खैमे की तरफ आ नहीं सकता, खत खेच कर अब्बास अलमदार खड़े हैं, खत खेच कर अब्बास अलमदार खड़े हैं। आखिरी शेर और मक्ता पेश कर रहा हूँ, के बीमार जिन्हें कहता है ये सारा जमाना, बीमार जिन्हें कहता है ये सारा जमाना, वो उलटे हुए शाम का दरबार खड़े, वो उलटे हुए शाम का दरबार खड़े हैं, बीमार जिन्हें कहता है ये सारा जमाना, वो उलटे हुए शाम का दरबार खड़े हैं। मक्ता समाप्त फरमाए। के सफीन में अब्बास नजर आते थे ऐसे, खास तौर से मौलाना साहब, सफीन में अब्बास नजर आते थे ऐसे, लगता था असर है दरे करदार खड़े, लगता था असर है दरे करार खड़े हैं, जो आस में जन्नत के तलबगार खड़े हैं। बेहतरीन अशआर के जरिए मधे मोहम्मद वाले मोहम्मद कर रहे थे जनाब अली नकवी साहब। और एक हदीस आपकी खिदमत में और पेश करूँ,
जिस दौर में बेटियों को नापसंदीदा समझा जाता था, उस वक्त खालिक कायनात ने एक अजीम बेटी अपने हबीब खास को इनायत करके इस कायनात में उसको सबसे ज़्यादा बाइज्जत और बाफजीलत बनाया, यानी हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। उसी तनाज़ुम में अहदीस से ये बात मुस्तफाद है, हम देखते हैं पैगंबर ने बयान फरमाया, जिसने चार बेटियों की तरबियत की बेहतरीन तरबियत, अल्लाह उस पर जन्नत वाजिब करार देता है। रावी पूछता रहा ना हो तो आखिर में एक बेटी तक पैगंबर इस्लाम अपनी हदीस को समेट कर लाए हैं। मैं कहूँगा कि वाकई इसमें कोई शक नहीं है, बच्चियों की बेटियों की अच्छी तरबियत इंसान को दुनिया में भी इज्जत देती है, आखरत में भी बाइज्जत बनाती है। खुदा रहमत नाजिल करे मरो मगफूर मोहम्मद मेहंदी बुक्कू भाई पर कि उन्होंने अपनी सारी बेटियों की अच्छी तरबियत की। हमें भी अहादीस मासूमीन से फ़ायदा उठाना चाहिए और अपनी औलाद की अच्छी तरबियत करते रहना चाहिए, यही हमारे लिए ज़ादे आखरत है और यही हमारे लिए शिफात का बेहतरीन ज़रिया है। मज़ीद एक मरतबा सूरह हम्द और तीन मरतबा सूरह तौहीद अल्लाह फरमा कर मरहूम मोहम्मद मेहदी उर्फ़ भाई इब्ने मोहम्मद तकी ज़ैदी साहब की रूह इसाद फरमा दें। आइए आखिर में और मोहतबर नाम मोहतरम जनाब सिद्ध हसन साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि वो भी बारगाह इस्मत तहारत में मंजूर नजराने अकीदत के ज़रिए आप हजरात के अजहान आलिया को महसूस फरमाएं। आप एक अच्छे बुजुर्ग एक साहिब इल्म खानवादे से ताल्लुक़ रखते हैं और एक ऐसी बस्ती कि जो मोहजादे तआरुफ़ नहीं है, और आप भी उनसे ऐसा नहीं कि वाकिफ ना हो, आप उनके सवाल के लिए नारे सलवात अलैहि फरमाएं। एक और सलवात दे दो। मजलिस में आना आशिम का चांद है शरफ रोजगार चांद, आशिम का चांद है शरफ रोजगार चांद, ये चांद वो है जिस पर तसद्दुक हजार चांद, ऐसा कमर नसीब कहाँ तुझको आसमां, ऐसा कमर नसीब कहाँ तुझको आसमां, ये चांद बेकलफ है तेरा दागदार चांद, ये चांद
बेकलफ है तेरा दागदार चांद। उम्मुल बनीन तुमका मुबारक ये महलका, उम्मुल बनीन तुमका मुबारक ये महलका, सूरज तुम्हारे चांद पा सदके निसार चांद। सलवात है मोहम्मद आले मोहम्मद। ऐसा कमर नसीब कहाँ तुझको आसमां, ये चांद बेकलफ है तेरा दागदार चांद। मौला पे तीन भाई भी कुर्बान कर दिए, मौला पे तीन भाई भी कुर्बान कर दिए, एक चांद ने वफा में लगाए हैं चार चांद, एक चांद ने वफा में लगाए हैं चार चांद। सलवात है मोहम्मद आले। जनाब हर साल ने तारीफ करी है उसको। एक और सलवात खुलूस की एक यादगार थे मेहदी, खुलूस की एक यादगार थे मेहदी, तकी के बाकी फसले बहार थे मेहदी, वो अपने दार की एक बाकमाल हस्ती थे, हर एक गरीब के दिल की पुकार थे मेहदी। खुदा की जात पर कामिल यकीन रखते थे, खुदा की जात पर कामिल यकीन रखते थे, रज़ाए हक से बहुत हम कनार थे मेहदी। एक सलवात भेजे मोहम्मद आले मोहम्मद। मह से आम में दुनिया से हो गए रुखसत, मह से आम में दुनिया से हो गए रुखसत, इबादतों से बहुत आशकार थे मेहदी, तड़प तड़प के न क्यों रोए उनके अहले हरम, तड़प तड़प के न क्यों रोए उनके अहले हरम, करम नवाज थे खिदमत गुजार थे मेहदी, न हो क्यों कब्र पर दिन रात फूलों की बारिश, गमे हुसैन के एक सोगवार थे मेहदी, न हो क्यों कब्र पर दिन रात फूलों की बारिश, गमे हुसैन के एक सोगवार थे मेहदी, वो एक साये रहमत थे बच्चियों के लिए, वो एक साये रहमत बच्चियों के लिए, वो एक साये रहमत बच्चियों के लिए, वो बाप ही नहीं एक जान निसार थे मेहदी, नवासे दानियाल जिसे देख देख जीते थे, नवासे दानियाल जिसे देख देख जीते थे, शजर सायदार उसके
के लिए थे मेहदी, उन्हें तो सोना था, उन्हें तो सोना था जाकर अली की पुर्बत में, उन्हें तो सोना था जाकर अली की पुर्बत में, इसीलिए तो बहुत बेकरार थे मेहदी। वो करबला को बसाए थे अपने सीने में, वो करबला को बसाए थे अपने सीने में, जनाब फातिमा के पुरसदार थे मेहदी। वो करबला को बसाए थे अपने सीने में, जनाब फातिमा के पुरसदार थे मेहदी। यकीनन अब वो जिना में क़याम करते हैं, यकीनन अब वो जिना में क़याम करते हैं, खुदा परस्त थे और दीनदार थे मेहदी। हर एक लब पे यही तज़किरा है अज़हर, हर एक लब पे यही तज़किरा है अज़हर, जहाँ में साहेब इज़्ज़ो वक़ार थे मेहदी। खुलूस-ओ-उन्स की एक यादगार थे मेहदी, तकी के बाकी फसल बहार थे मेहदी। अब मगफरत करें, जब आज़ाद मर्द था, बेहतरीन अशआर पेश कर रहे थे मोहतरम सिप्त हुसैन बिजनौरी साहब। खुदा मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए हम सबको, बाहे बारगाहे खुदावंद आलम में राह हक पर साबित कदम रखे। नज़्म का दौर ख़त्म हो गया और अब मैं इंतहाई अदब व एहतराम के साथ उस शख्सियत से दस्तबस्ता हर्फ इल्तमास लेकर उसकी खिदमत में हाज़िर हूँ, जिसका लहजा, जिसकी खताबत, जिसके मारिफ, जिसका अंदाज़ तबलीग और अंदाज़ फ़ज़ाइल व मनाक़िब और मसायक आपसे ढका छुपा नहीं है माशाल्लाह। वो अपने बचपने से पूरे हिंदुस्तान में और इसके बाद इस पूरी दुनिया में जाने और पहचाने जा रहे हैं, हमारे लिए बहुत ही अजीम शख्सियत हैं, मोहतरम शख्सियत हैं। बरादर मोहतरम हुजूर सलाम अल मुस्लिमीन मौलाना सैयद ज़ैक़मुर रिज़वी साहब रब्ला, आप उनकी सेहत व सलामती के लिए भी इस्तक़बाल पढ़ें, इस्तक़बालन भी, और उनके इस्तक़बाल के लिए भी सेहत व सलामती लेकिन भी नारे सलावात बुलंद फरमाएँ। رحم الله من قرأ الفاتحة الشيطان اللعين
الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الحق المبين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم محمد وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام خالط الناس مخالطة إن متم معها بكوا عليكم وإن عشتم बुजुर्गान मोहतरम और बरादराने अर्जुमंद, सख्त है ऐसी जिम्मेदारियों को निभाना, लेकिन क्या किया जाए, मौत बरहक है। हर आने वाला एक दिन इस दुनिया से जाएगा। वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्दिन तमूत, किसी को नहीं पता कि उसे किस ज़मीन पर मौत आएगी। मौत का वक्त और मौत की जगह सिर्फ परवरदिगार जानता है या उसके ख़ास बंदे, इसके अलावा किसी को इसका इल्म नहीं है। हमें हमा वक्त बिलाखिर इस अम्र के लिए आमादा रहना चाहिए, न जाने कब हमारी बारी आ जाए। एक मरतबा सूरह अलहम्द और सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर मोहम्मद मेहदी ज़ैदी इब्ने मोहम्मद तकी ज़ैदी
صاحب کی روح کو ایثار فرمائے. امیر بیان جناب مولا کائنات علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک مشہور و معروف حدیث سے گفتگو کا آغاز ہو رہا ہے، جس میں آپ نے انسانی زندگی کے تقریباً خلاصے کی طرف اشارہ فرمایا ہے اور کہا ہے کہ خالط الناس مخالطتاً، لوگوں کے درمیان مخلوط رہو، لوگوں سے ملے جلے رہو، اور اس طریقے سے ملو اور اس طریقے سے ان کے درمیان رہو کہ ام مت تم معاہا، اگر تم اس کے ساتھ مر جاؤ تو بکو علیکم، تم پر گریا کریں، وَإِنْ عِشْتُمْ، اور اگر تم زندہ رہو، حنو علیکم، تو تم سے ملنے کے مشتاق رہیں. یہ نہج البلاغہ میں کلمات قصار میں یہ حدیث جناب امیر کی موجود ہے. اس خاندان کا کمال ہی یہی ہے کہ الفاظ بہت مختصر، معانی بہت زیادہ ہوتے ہیں، اور نہایت سادگی میں ایسی باتیں کہتے ہیں کہ فکر انسانی حیران رہ جاتی ہے کہ آخر کیا کہا گیا. جتنا سوچتے چلے جائیے، جتنا غور و فکر کرتے چلے جائیے، اتنا مطالب کے سمندر انسان کے سامنے آتے ہیں. کسی ایک حدیث کی گفتگو نہیں ہے، ساری احادیث معصومین کی جو ان حضرات سے صادر ہو رہی ہیں، سب کی کیفیت یہ ہے. زمانہ ترقی کرتا ہوا آگے بڑھتا جا رہا ہے، لیکن ہرگز ایسا نہیں ہوتا کہ ان کی احادیث سے آگے تو نکلنا کیا برابری بھی نہیں کر پاتا، بلکہ ہمیشہ ان کا کلام زمانے کی امامت ہی کرتا نظر آتا ہے. جتنا بھی آگے بڑھ جائے زمانہ، جتنا بھی ترقی کر لے زمانہ، لیکن جب غور کرتا ہے تو انگوش بدندہ ہے کہ آخر کیا کہا، کون تھے یہ لوگ کہ جنہوں نے ان لوگوں کے درمیان کہ جن کی زندگی ایک مختصر اور سادہ زندگی تھی، جو سواری کے نام پر اونٹ سے آگے نہیں جا سکتے تھے، جو مکانات کے نام پر ایک کچے مکانات میں رہنے والے، ایک ام القرا میں بسنے والے، ایسے افراد کے درمیان زندگی گزاری، لیکن وہ باتیں کہہ دیں جو آج تک دنیا کے لیے مشعل راہ بنی ہوئی ہیں. کون تھے یہ لوگ بالآخر؟ کیسے ایسی گفتگو ہو سکتی ہے؟ کیسے ممکن ہے؟ آپ دیکھیے، ایسا نہیں ہے کہ دوسروں نے گفتگو نہیں کی یا بولنے والے لوگ نہیں ہیں یا اچھے کلام دنیا میں نہیں پیش کیے گئے. نہیں، ایسا نہیں ہے.
लेकिन ये मोजज़ा कि उतना ही सादा और उतना ही दकीक, ये हमें कहीं और इस ख़ानदान के अलावा नहीं मिलता। आप देख लें, अगर बाज़ ऐसे शुआरा हैं जिनके शेरों को समझने में वक्त लगता है, पता नहीं क्या कहा, एक बार, दो बार, तीन बार, फिर समझ में आया कि हाँ क्या। या बाज़ ऐसे खुतबा हैं कि जिनकी गुफ्तगू समझने में वक्त लगता है, पता नहीं क्या पढ़ा। ऐसे अल्फाज, ऐसी तराकीब, या बाज़ ऐसे लिखने वाले हैं जिनका कॉलम आप पढ़िए, जिनके किताबें या मकाले आप पढ़िए, तो एक दो बार में इंसान समझ ही नहीं आता क्या हुआ। क्यों? गुफ्तगू दकीक है, गुफ्तगू इल्मी है, ऐसा हर इंसान उसे महसूस नहीं कर पा रहा। सख्त बोल रहे हैं, सख्त लिख रहे हैं, ऐसे लोग हैं, मैं हवा में नहीं बात कर रहा आपके सामने, आप देख लीजिए अभी भी मौजूद हैं। लेकिन ये घराना वो है कि अगर इनका कलाम आप पढ़ दें, भले जिनको जब अरबी नहीं आती वो एक अलग मौजू है, वो तर्जमे की ज़ोर से सही, लेकिन आप तर्जमा कर दें पहली बार में समझ लेगा क्या कहा गया। ये अजीब है, या मैंने नहीं देखा, मैंने इसे पहले भी कहा है कि मैंने नहीं देखा कि जिस वक्त ये बोल रहे थे कोई एक इंसान उठ के ये कहता कि आपने क्या कहा, मेरी समझ में नहीं आया। कोई एक इंसान ये कहता उठ करके उस वक्त कि आप क्या कह रहे हैं आखिर, मेरी समझ में नहीं आ रहा। या आज कोई इंसान उठ करके ये कहे कि ये जो इन्होंने कहा है ये तो पुरानी हो गई बातें, जमाना आगे निकल गया, न वो मिला न ये मिला। वो सादगी का मौजज़ा, ये दिक्कत नज़र का मौजज़ा। एक सलावात पढ़े मोहम्मद और आले। बिलाखिर इनके तमाम कलाम की खूबी और अंदाज यही है, उन्हीं में से एक कलाम मैंने आपके सामने पेश किया और इस पर एक थोड़ी सी गुफ्तगू जितना वक्त में गुंजाइश है और बस। खालतुन नास मुखालततन, लोगों के दरमियान मखलूत हो जाओ, लोगों के दरमियान घुल मिल जाओ। अगर मुहावराती जबान में तर्जमा करूं उर्दू में, लोगों के दरमियान घुल मिल जाओ। और आप देखिए पहली पहले मरहले पर जो दिक्कत नज़र हम कर सकते हैं या जो बयान कर सकते हैं, गुफ्तगू की क्या मौलाए कायनात है, तवज्जो करें। खालतुन नास, खालतुल मुस्लिमीन नहीं, खालतुल मोमिनीन नहीं, खालतुल अरहाम नहीं, खालतुन नास। ये नहीं कह रहे कि अपने अरहाम के दरमियान, अपने ख़ानदान और अपने ब्लड रिलेशन के दरमियान ऐसे रहो कि अगर मर जाओ तो तुम पर गिरिया करें, या मोमिनीन के दरमियान इस तरीके से ज़िंदगी गुजारो, या मुसलमानों के दरमियान इस तरीके से ज़िंदगी गुजारो, नहीं बल्कि खालतुन्नास, लोगों के दरमियान ऐसे रहो। तवज्जो करें आप, ये बात मुमकिन है? अगर हम कहीं और किसी इस्लामी मुल्क में बैठ करके बात कर रहे हैं, उनकी समझ में ना आएगा क्या हो सकता है, क्योंकि मछली पानी के अंदर उसको महसूस नहीं कर पाती, लेकिन हम हिंदुस्तान में तो महसूस कर सकते हैं कि जैसे लग रहा है कि यहीं के लिए कही गई है। खालतुन्नास, लोगों के दरमियान ऐसे रहो। मुसलमान नहीं कहा, मोमिन नहीं कहा, अरहाम नहीं कहा, ख़ानदान नहीं कहा, कबीला नहीं कहा, रिश्तेदार नहीं कहा, कुछ नहीं, नास। नास में अच्छे बुरे उल्टे सीधे अपने पराए खुद बेखुद सब शामिल हो जाते हैं, देख रहे हैं आप, सब को शामिल कर लिया मौलाए। एक जुमला मौलाए कायनात ने कहा, पूरी दुनिया अव्वलिन से आखरीन को शामिल कर दिया, जैसा कि कुरान मजीद ने कहा हुदन लिन्नास, ये किताब लोगों के लिए हिदायत है, कोई हिदायत ले या न ले ये उसकी अपनी मुश्किल है, लेकिन हमने हर इंसान के लिए इसको भेजा है। वाज़े बिल्कुल उसी अंदाज में मौला गुफ्तगू कर रहे हैं, खालतुन नास, लोगों के दरमियान मखलूत हो जाओ। अब कितनी सख्त हो गई जिंदगी हमारी कि लोगों के दरमियान मखलूत होना है, और सिर्फ मखलूत ही नहीं होना, मतलब बहुत से हैं मखलूत होने वाले, नहीं ऐसे मखलूत हो जाओ कि जब मर जाओ तो तुम पर रोएं। अजीब भाई, लोग अपनों पर गिरिया करते हैं जिनका किसी से कोई राबता होता है, और इस जमाने में तो आप देख ही रहे कि जहां मौत की वैल्यू खत्म हो गई,
पहले होता था फला साहब का इंतकाल हो गया, अच्छा कौन वो फला, ओ अल्लाह ये वो, अब अच्छा उनका भी इंतकाल हो गया, क्योंकि किसी का सोम है, किसी का इंतकाल है, किसी का चालीसवां है, किसी का दसवां, इसी में पूरा पूरी जिंदगी गुजर रही है, मौत की जिसे कोई अहमियत ही नहीं रह गई है, अच्छा इंतकाल हो गया उनका, इन्ना लिल्लाह, हो सका कहा कहा नहीं कहा नहीं कहा, यह कैफियत हो गई इस जमाने में कि जहां इस तरीके से है उसके बाद भी जो गिरिया कर रहा है उसका मरने वाले से कोई रिश्ता होना चाहिए। अभी मैं अगर पहुंच सकूंगा तो अर्ज करूंगा, मरने वाले से कोई राबता होना चाहिए तभी तो आंसू आएंगे। दुनिया में बहुत से मर रहे हैं, कितनों के बाप मर रहे हैं, हम रो रहे हैं, लेकिन जब अपना बाप मरेगा तब हमें अंदाजा होगा कि बाप का मरना किसे कहते हैं। तवज्जो कीजिए जो बात अर्ज कर रहा हूं, कितने लोग मर रहे हैं, कितनों के भाई मर गए, कितनों के बेटे मर गए, अभी आपने सुना कितनों के बेटे मर गए, जवान मर गए, लेकिन अभी कुछ ना कुछ देर के लिए हल्का सा तासुर पैदा हुआ, बात खत्म हो गई, क्योंकि वक्त गुजरने के साथ साथ बहुत सी चीजें भुला देता है। लेकिन जब यह गम किसी ऐसे पर पड़ता है कि जिसका अपना कोई रिश्ता हो तो आंसू आते हैं, तो इंसान की आंखों से आंसू निकलते हैं ना। तो मौला कायनात क्या कह रहे हैं कि ऐसे जिंदगी गुजारो लोगों के दरमियान कि जब तुम मर जाओ तो तुम पर अफसोस करें नहीं, जब तुम मर जाओ तो तुम्हें याद करें नहीं, जब तुम मर जाओ तो तुम्हें तुम पर गिरिया करें। कितना सख्त हो गया कलाम, मुझे तो नहीं लग रहा कि इस तरह से कोई आदमी ऐसी जिंदगी गुजार रहा हो आज कि जहां पर, और हैं गुजारने वाले गुजार रहे हैं, ऐसा नहीं है दुनिया खाली नहीं हुई, वरना कहते क्यों कि जब तुम मर जाओ तो तुम पर गिरिया करें, तुम्हारे अपने नहीं, तुम्हारी औलाद नहीं, तुम्हारे बीवी बच्चे नहीं, तुम्हारे भाई बहन नहीं, तुम्हारे खानदान वाले नहीं, तुम्हारे कबीले वाले नहीं, तुम्हारे महल्ले वाले नहीं, नास। जहां तक तुम्हारा दायरा है, बिलाखिर हर इंसान का अपना एक दायरा होता है, कोई महल्ले की हद तक महदूद रहता है, कोई शहर को गांव की हद तक महदूद रहता है, कोई डिस्ट्रिक्ट की हद तक होता है, कोई दुनिया भर में होता है, जहां तक तुम्हारा दायरा जा रहा है वहां तक ऐसे जिंदगी गुजारो कि मजहब और मिल्लत से और ऊपर आ जाओ। मुझे नहीं मालूम मेरी बात महसूस हो रही है कि नहीं, अपने आप को किसी ऐसी चीज में महदूद और मुकय्यद न करो जहां पर अपने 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 लगता चला जाता है वो इंसान की सारी हदें हैं, ये मेरे घर वाले, ये मेरे पड़ोसी, ये मेरे को, जहां जब तक मेरा मेरा जाता है इंसान महदूद होता चला जाता है, जहां से ये मेरा हटना शुरू होता है वहां से इंसान बुलंद होना शुरू होता है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आले देख रहे, जितने मेरे मुमकिन थे मौलाए कायनात ने सारे मेरे हटा दिए, जितनी निस्बतें मुमकिन थी अपनी तरफ अली इब्न अबी तालिब ने एक लफ्ज रख करके सारी निस्बतों को खत्म कर दिया, मेरा बेटा, मेरा भाई, मेरी जौजा, मेरा शोहर, मेरा बाप, मेरा भतीजा, मेरा चाचा, जितने मेरे हो सकते थे सबको मौलाए कायनात ने खत्म कर दिया। ऐसी महदूद जिंदगी ना गुजारो कि तुम्हारे अपने तुम पर रोए, बल्कि इतने लामहदूद बन जाओ कि दायरे इंसानियत पर छा जाओ। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद, ऐसे लामहदूद बन जाओ और इतना दायरा वसी कर दो अपना कि इंसानियत पर छा जाओ और इंसानियत तुम्हारा गम मनाना शुरू कर दे। आपने देखा है बहुत से ऐसे अफराद इसी दुनिया में हमारी नजरों के सामने गए हैं कि जिसका जिससे कोई राबता भी नहीं है, लेकिन अगर जानता था तो गिरिया कर रहा था, अगर जानता तो रो रहा था। हमने अपने गांव में देखा, हमने अपने शहर में देखा, घर में आने वाला नौकर भी गिरिया कर रहा है, घर में आने वाला कोई इन दुकानदार भी गिरिया कर रहा है। क्यों? चूंकि जिंदगी ऐसी गुजारी है,
जब हम महदूद जिंदगी न गुजारेंगे तो उसके असरात भी ला महदूद पड़ेंगे हमारे ऊपर। हम दिन ब दिन महदूद से महदूद तर होते जा रहे हैं। हमें परवरदिगार आलम ने जितना ला महदूद पैदा किया था उतना ही हमने आपको अपने आप को महदूद करना शुरू कर दिया। जितना इंसान महदूद होता जाता है उतना फिक्र छोटी होती जाती है, उतना नजरिया छोटा होता जाता है, उतना अमल छोटा होता जाता है। जितना इंसान ला महदूद होता जाता है उतनी फिक्र बुलंद होती जाती है, उतना नजरिया बुलंद होता जाता है। अभी अपने घर तक सोच रहा था, अब अपने अपने गांव तक सोच रहा है, अभी गांव तक सोच रहा था, अब शहर तक सोच रहा है, अभी शहर तक सोच रहा था, अब पूरे मुल्क पर सोच रहा है, अभी मुल्क में सोच रहा था, पूरी दुनिया के बारे में सोच रहा है। जब दुनिया के बारे में सोचेगा तभी तो अंसार महदी की फहरिस्त में नाम आएगा। सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। जब दुनिया के बारे में सोचेगा तभी तो इमाम ज़मान के सलामुल्लाह अलैह अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ के नासिरों में शुमार किया जाएगा, क्योंकि उनकी हुकूमत महदूद नहीं होगी। वो किसी एक जगह पर हुकूमत करने नहीं आएंगे, किसी एक कबीले पर हुकूमत करने नहीं आएंगे, हुकूमत जहानी का लंबरदार होगा। तो जब वो ऐसा है तो उसके चाहने वालों को भी उसी फिक्र का होना चाहिए। जहां लामहदूद फिक्र हो रही हो, जहां लामहदूद सोच रहा हो इंसान, उस मंजिल पर आओ। मौलाए कायनात ने एक लफ्ज में आपने देखा, मैं जैसा जाहिल इंसान भी इस जुमले को महसूस कर रहा है। उलमा को दे दीजिए तो किताबें लिख दे इस जुमले पर कि खालतुन्नास। और अब बहुत से रुख है, तो अर्ज नहीं किया जा सकता इतने वक्त में, बहुत से रुख है हदीस में। अम्र का सीगा है खालतुन्नास, लोगों के दरमियान मखलूत रहो, यानी तुम्हें घर में बैठने का हक नहीं है। आज आप देखिए बड़े मुत्तकी आदमी है, बहुत अच्छे इंसान है, खैरी क्यों, दलील क्या है, क्या किसी मसले में बोलते ही नहीं। अच्छा, ये दलील तकबा कब से हो गई, ये अच्छे होने का मेयार किसने बना दिया, क्या किसी के मसले में पढ़ते ही नहीं, कुछ हो जाए महल्ले के अंदर उल्टा हो सीधा हो सियाह हो सफेद, उनसे कोई बहस नहीं है, ये उनके तकबे का मेयार। अच्छा, ये कहां से तकबे का मेयार हो गया। जो इमामुल मुत्तकीन है वो कह रहा है कि लोगों के दरमियान मखलूत रहो, तो हमें किसने हक दे दिया कि हम घर के अंदर अपने आप को पैक करें। ये साजिश है इस्तेमार की, तवज्जो कीजिए। अब देखिए एक जुमला आता है ना जो हम लोग कभी कभी सुनते भी हैं, कहते भी हैं, हमसे क्या मतलब। इस हमसे क्या मतलब का न इस्लाम में कोई दखल है, न शरीयत में कोई जगह है। हमसे क्या मतलब की, आज इंसान बड़े आराम से निकल जाता है, महल्ले में कुछ हो रहा, हमसे क्या मतलब, यहां पर कुछ हो रहा, हमसे क्या मतलब, हमसे क्या लेना देना। जी नहीं, हमसे क्या मतलब इस्लाम में है ही नहीं, बल्कि सारा मतलब हमसे है। अगर वक्त होता और ये मौजू होता तो मैं आपके सामने दलाइल से पेश करता, बात करता दलाइल से, क्यों कह रहा हूं कि सारा मतलब हमसे है। जब महल्ले में आग लगती है तो अपना पराया देख के घर नहीं जलाती, बल्कि एक आम सी बात हुआ करती है। हमसे क्या मतलब, तवज्जो कीजिए, सिर्फ एक जुमला यहां पर कह रहा हूं, हमसे क्या मतलब की कोई हैसियत न दीन में है और न शरीयत में है। क्यों, जब अम्र बिल मारूफ और नहीं अज मुनकर वाजिब हो गया, जब शरीयत में अम्र बिल मारूफ और नहीं अज मुनकर वाजिब हो गया, तब हमसे क्या मतलब की कोई हैसियत ही नहीं रह गई। एक सलावत पढ़ते मोहम्मद और आले मोहम्मद। नहीं बल्कि ये कि हम खालतुन्नास, अम्र का सीगा है, लोगों के दरमियान मखलूत हो, तुम्हें घर में बैठने का हक हासिल नहीं है। किस किस बहाने से लोगों से दूर किया जा रहा है। अब मैं इस तरफ नहीं जाऊंगा ना मेरी बात रह जाएगी, पर ना कि किस किस बहाने से दूर किया जा रहा है लोगों से। और अब तो आप देख ही रहे माशाल्लाह कि ये कमबख्त साजिश जिसको कोरोना कहा गया, ये कोई वबा वबा बला नहीं है, ये इंसानों के अपना बनाया हुआ खेल है सारा का सारा। ऐसा नहीं है कुछ नहीं है, लेकिन जितना है उसके कई गुना ज्यादा प्रोपेगेंडा है, कई गुना।
और मैं इस पर खैर इस पर बोलना नहीं चाहता हूँ, ना के सामने अर्ज करता, लेकिन कोरोना का एक फायदा तो हुआ और वो ये हुआ कि दुनिया से सारी बीमारियां खत्म हो गई। देख रहे हैं आप, आज कोई इंसान किसी चीज से मर ही नहीं रहा, सारी बीमारी दुनिया से खत्म हो गई, सिर्फ एक बीमारी बची है कोरोना। एक ऐसी जामिया बीमारी आ गई जिसने सारी बीमारियों को अपने अंदर ले लिया, हत्ता हार्ट अटैक के लिए भी कम पक्त रही चीज हो रहा है। देख रहे हैं, सारी बीमारी दुनिया से खत्म हो गई, अब ना कोई टाइफाइड रह गया, ना निमोनिया रह गया, ना डेंगू रह गया, ना ये ना को मुझे तो याद भी नहीं, सब एक बीमारी बची है कोरोना, खत्म हो गई बात, इससे आप निपट लीजिए, सारी बातें तैयार है। और उसमें भी आप देख रहे हैं, हाल तो आप देख ही रहे हैं, और मैं नाम तो नहीं लूं, लेकिन यहां तो पहले ही से लोग डरते थे। और ये जिससे मसल मशहूर है ना अपने उर्दू में, कि करेला कड़वा और नीम चढ़ा, वो हो गया, क्यों पहले ही से घबराए हुए थे, अब उस पर और सोने का सुहागा कि ये हो गया। देख रहे, भाई के जनाजे में भाई शरीक नहीं हो रहा, मैं जानता हूं बाप के जनाजे में बेटा नहीं आ रहा, जनाजे में नहीं आ रहा कि हम पॉजिटिव हैं। तो आप सारी एहतियात के साथ जिस तरह घर में सारे काम कर रहे हैं, बाप के जनाजे में भी आ सकते हैं, दिक्कत क्या है इसमें? अगर आप पॉजिटिव हैं तो क्या मुसीबत आ गई? अरे बहुत से बहुत मर ही तो जाएंगे, मर तो ऐसे भी जाएंगे, अगर पूरी उम्र नेगेटिव रहे फिर भी मर जाएंगे, मरना तो है ही। लेकिन आप देख लीजिए, दूर खड़ा हुआ इंसान घबराया हुआ, क्या है ये? मैं एहतियात का मुखालिफ नहीं हूं, एहतियात की मुखालिफत कोई सरफिरा ही कर सकता है। हमारे मराजे ने एहतियात का फतवा दिया है, और जितनी सख्त एहतियात मैं आपके सामने यहां बयान करूंगा दुनिया ने सोची भी नहीं है। सच कह रहा हूं आपसे, मैं फर्ज कीजिए मैं मरीज हूं और जानता हूं कि मरीज हूं और एहतियात नहीं कर रहा, अपना मर्ज मैंने किसी और को ट्रांसफर कर दिया अपनी बेएहतियाती से, अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, अपने खानदान वालों को, दोस्तों को, किसी को सही ट्रांसफर कर दिया अपनी बेहतियाती से। सिर्फ कोरोना की बात नहीं कर रहा हूं, सारे अमराज जो अमराज इस तरह के हैं, मुसरी हैं, अगर मैंने ट्रांसफर कर दिया अपनी बेहतियाती से और सामने वाला मरीज हो गया, जिम्मेदार मैं हूं, ये फतवा है। अगर सामने वाला इस बीमारी से मेरी वजह से मर जाए तो मुझ पर दियत वाजिब है। कौन सा WHO इस बात को सोच सकता है जो मराजे ने हमारे फतवा दे दिया? झुक रहे हैं आप? कौन सा, कहां पर यह सोचा जा सकता है, कहां पर यह बात की जा सकती है कि अगर आप मास्क लगा लिए सारी बातें खत्म हो गई? इसकी में परेशान है इंसान, सैनिटाइज कर लीजिए, मास्क लगा लीजिए, इसका जुर्माना है। इस्लाम कहां जाके बात कर रहा है, शरीयत कहां जाके बात कर रही है? हम उसको नहीं बंद कर रहे जो लगा है, जो बीमार होने से डर रहा है, हम इसको रोक रहे हैं जो बीमार है। खबरदार मरज को ट्रांसफर न होने देना, वरना तुम जिम्मेदार हो, वो मरेगा, तुम पर दियत वाजिब हो जाएगी। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आले, एहतियात की मुखालिफत नहीं करो, एहतियात अपनी जगह, हर माकूल इंसान, हर साहिब फहम ये कहेगा एहतियात करो, एहतियात करना अच्छी चीज है, अपने ऊपर खब्त सवार न करो, मोहतात बनो खब्ती नहीं। बीमारी की कुछ चीजें हैं, कुछ ट्रांसफर होती है, कैसे आती, क्या सारी चीजें मालूम है, उतना एहतियात करना दुरुस्त है। लेकिन अब मैंने अभी किया कि जनाजे में नहीं जा रहे, मैं जनाजे में शरीक था, जो मैंने हाल देखा, लेकिन अब वक्त हो जाएगा, मैं अर्ज नहीं करना चाहता हूं आपके सामने, क्या मुसीबत पैदा कर दी है दुनिया के अंदर, इंसान घबरा के मरा जा रहा है और कितनों को तो जानबूझ के मारा जा रहा है, सब है, मैं कहूं, मैं कह रहा हूं आपके सामने, लेकिन कुछ बीमारी मौजूद है, वायरस से कोई डिनाई नहीं कर सकता कि हाँ नहीं आए, लेकिन एहतियात करें कब तो नहीं। रोड पर आप जरा उठा करके देखिए, हिंदुस्तान में डेली एक्सीडेंट से मरने वालों की तादाद कितनी है, हमने देखा पास ममालिक में हर 10 मिनट पर उस शहर में एक इंसान मर रहा था एक्सीडेंट से, हर 10 मिनट पर साल में, अब तो वो भी बच गए इस कोरोना की वजह से, जितने कोरोना से मरे उससे ज्यादा एक्सीडेंट से मरते थे, मुझे पता है
हर 10 मिनट पर एक इंसान उस शहर में एक्सीडेंट से मर रहा था। इसमें एहतियात क्या है कि ड्राइविंग रूल्स को फॉलो किया जाए, नहीं है कि घर से ना निकला जाए। देख रहे आप घर से ना निकलिए, एहतियात के मारे कोई करता है इसी एहतियात? क्या कोई पागल ही होगा जो करेगा? घर से कैसे ना निकले? तो जिस तरह से वो एहतियात और खर्च में फर्क है, उसी तरह से यहां भी एहतियात और खर्च में फर्क है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आदम। हम अगर एहतियात करते हैं तो इसलिए एहतियात करते हैं कि ये जिस्म किसी की अमानत है, किसी की नेमत है, हमें इसे खराब करने का हक हासिल नहीं है। हम एहतियात करते हैं तो इसलिए कि दूसरा हमारी वजह से मरीज ना होने पाए। मरने से नहीं करते हैं, मरने से वो डरे जिसके पास अली ना हो। जो करें सही कह रहा हूं, आपसे खिताबत नहीं कर रहा हूं। मरने से वो डरे जिसके पास अली जैसा इमाम ना हो। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि मौलाए कायनात ने कहा कि वल्लाहि लबनु अबी तालिब आनसो बिल मौत मिन तिफले बसदी उम्मे। खुदा की कसम, अबू तालिब का बेटा जितना बच्चा अपनी मां की छाती से मानूस होता है, उससे ज्यादा मौत से मानूस है। देख रहे हैं, मौत से मानूस है। कौन? अली इब्ने अबी तालिब। अब अली के नाम पर अगर कोई मौत से डर जाए, अली के नाम पर कोई मौत से डर जाए, तो या अली कहना छोड़ दे या फिर मौत से डरना छोड़ दे। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आले। इसीलिए खूब कहा था उस्ताद सिद्द जाफर ने कि गुस्ले मैयत न कहना मेरे गुस्ल को, उजले मलबूस को मत कफन नाम दो। मैं चला हूं अली से मुलाकात को, जिसकी थी आरजू वो घड़ी आ गई। मौत से नहीं डरते हो, ना डरना चाहिए मेरे बच्चों। मौत से ना डरना को कितना कहे, मौत तो आना ही आना, को वेट हो चाहे ना हो। इसके पहले भी लोग मर रहे थे, इसके बाद भी लोग मरेंगे। अव्वल से आखिर तक जो दुनिया में आया सबको मरना है, बिलाखिर सब इस कायनात से जाएंगे। मौत से डर का मसला नहीं है। एहतियात इसलिए कि हम मर जाएं, हम बच जाएं, न मरे। नहीं, ये एहतियात का पहलू गलत है कि हम बच जाएं न मरे। मौत तो आना ही आना है, आप एहतियात करें या ना करें। मर एहतियात इसलिए है कि ये जिस्म किसी की दी हुई अमानत है, हमें इसे सही रखना है। ये जिस्म किसी की दी हुई नेमत है, हमें इसे बर्बाद करने का हक हासिल नहीं है। हमारे जरिए से किसी तक बीमारी पहुंच ना जाए, हमें इससे एहतियात करना है, नहीं कि मौत से बचने के लिए। मौत तो बिलाखिर आएगी, और मौत वो होगी कि जिसके लिए इंसान जी रहा था। बस मेरे अजीजों, पर इस पर बहुत सी गुफ्तगू है लेकिन छोड़ रहा हूं। खालतुन नास, लोगों के दरमियान मखलूत रहो। अब यहां से गुफ्तगू बहुत दकीक है लेकिन मैं बस थोड़ी सी बात आपके सामने करूंगा, उससे ज्यादा नहीं। लोगों के दरमियान मखलूत रहो, मोमिनों के दरमियान नहीं, मुसलमानों के दरमियान नहीं, मुत्तकी के दरमियान नहीं, लोगों के दरमियान। लोगों में मुस्लिम, गैर मुस्लिम, मोमिन, मुनाफिक सारे के सारे शामिल हैं। मखलूत रहो उनके दरमियान और ऐसी जिंदगी गुजारो। ये नहीं कह रहे कैसी जिंदगी, तवज्जो करें, जिंदगी के उसूल बयान नहीं हो रहे, नतीजा बयान हो रहा है। देख रहे लफ्ज़े मोहरे कायनात की कितनी दकीक है। उसूल जिंदगी बयान नहीं कर रहे बल्कि नतीजा बयान हो रहा है। और लुत्फ देखिए, तवज्जो कीजिएगा, लुत्फ देखिए कि मौला ने पहले मौत का जिक्र किया है, बाद में जिंदगी का जिक्र किया है। अगर मुझे ऐसा कोई खतीब तरतीब दे रहा होता तो कोई खास बात नहीं है, लेकिन ये अमीर बयान है। ये नहीं कह रहा इन इश्तुम हन्नु अलैकुम व इन मित्तुम बकौ अलैकुम, जब तुम जिंदा रहो तो तुमसे मिलने के मुश्ताक हो और जब मर जाओ तो तुम पर रोए नहीं। पहले कहा जब तुम इस मुखालतत के साथ मर जाओ, मौत का जिक्र पहले किया, बिल्कुल वही अंदाज जो कुरान मजीद ने रखा। अभी आपने तिलावत के दरमियान सुना, अल्लज़ी खलकल हयात वल मौत, नहीं अल्लज़ी खलकल मौत वल हयात, जिसने मौत और हयात को खल किया। वहां पर भी मौत मुकद्दम, यहां पर भी मौत मुकद्दम। जहन को आमादा किया पहले मौत की तरफ,
जीने के बारे में बाद में सोचना, मौत के बारे में पहले सोचो। और अब मैं तफसीर इसकी नहीं कर सकता हूं आपके सामने, अगर जीने के बारे में सोचा तो मौत खराब हो सकती है, जुमला हो जाए। अगर जिंदगी के बारे में सोचते रहे तो मौत खराब हो जाएगी, लेकिन अगर मौत के बारे में सोचा तो जिंदगी संवर जाएगी। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आले। हम तुम्हें जिंदगी के बारे में सोचने की दावत बाद में देंगे, पहले मौत के बारे में सोचो। और अब जैसा कि मैं बार बार कह रहा हूं कि ज्यादा उसमें नहीं जा सकता, पहले मौत के बारे में सोचो। इम्मत तुम माहा बकौ अलैकुम व इन अश्तुम हनु अलैकुम। इस पर मैं गुफ्तगू नहीं करूंगा इस वक्त। इम्मत तुम माहा बकौ अलैकुम, माहा यानी उलमा तशरीफ फरमाया पूछिए माहा उसके साथ, किसके साथ, यानी इसी मुखालिफत के साथ। मितु माहा, अजीब है, जब तुम मर जाओ इस मुखालिफत और इस मिलने के साथ साथ, इस घुले मिले रहने के साथ साथ मर जाओ। आप समझ रहे हैं इसका जो मफहूम है क्या है जो मैं बयान करना चाहता हूं, यानी इस मुखालिफत को अपनी मौत तक बाकी रखो। नहीं मुतवज्जे हुए आप? इस मुखालिफत को अपनी मौत तक बाकी रखो, यानी ऐसा नहीं है कि जवानी में मिल रहे थे बुढ़ापे में घर के अंदर, ऐसा नहीं है कि सर्विस पीरियड में मिल रहे थे रिटायरमेंट में घर के अंदर, नहीं, जब तक मौत ना आ जाए इसे बाकी रखो। जैसे आपने हजारों बार यह हदीस सुनी है कि मन माता अला हुब्बे आले मुहम्मद माता शहीदा, जो मोहब्बत अहले बैत पर मर जाए वो शहीद है। पैगंबर ने ये नहीं कहा जो मोहब्बत अहले बैत पर जिंदा रहे वो शहीद है, नहीं, जिंदा तो बहुत से लोग रहे हैं मोहब्बत पर, एक लम्हे के लिए मोहब्बत आई उनके पास, लेकिन नफ्स के ख्वाहिशात में मोहब्बत को बेच दिया। जिंदगी में मोहब्बत नहीं बल्कि इस मोहब्बत को बाकी रखो मरते दम तक। तवज्जो कीजिए, मोहब्बत को बाकी रखो मरते दम तक। उसी तरह मौलाए कायनात कह रहे हैं लोगों से मिलना जुलना, लोगों के साथ घुले मिले रहना, ये किसी खास वक्त के लिए नहीं है बल्कि इसको अपने साथ रखो मरते दम तक के लिए, कि जब इस मुखालिफत के साथ मर जाओ तो लोग तुम पर गिरिया करें। बस एक आखिरी रुख इस जगह पर और बात तमाम। मेरे अजीजों, मुझसे बुजुर्ग यहां लोग मौजूद हैं, मुझसे बेहतर जानने वाले अफराद बैठे हुए हैं, आप मालूम करें और आप देखते हैं रोजाना का तजर्बा है, आंसू कैसे आते हैं। मैं आपसे कहूं रोइए, आप रो लेंगे। मैं आपसे कहूं फला साहब का इंतकाल हो गया, रोइए। अब बात काफी तूलानी है ये और बहुत दूर तक जा रही है, लेकिन मैं उन मौजूआत को छेड़ूंगा नहीं आपके सामने। ये कैसे मुमकिन है कि कोई रोए? देख रहे हैं आप हदीस की दिक्कत का आलम। इम्मितु माहा बकौ अलैकुम, कैसे रोएगा इंसान? रोने का फलसफा क्या है, कैसे रोता है? मैं आपसे कहूं लीजिए 100 रुपए लीजिए रोइए, अब रोएंगे? हो ही नहीं सकता। 1,00,000 रुपए ले लीजिए रोइए, अपने बस में नहीं है इंसान के रोना, नहीं रो सकता, आंसू नहीं आ सकते। कोई सर झुका ले ऐसे, एक अलग मौजू है। तबाकी करे कोई, ये मुमकिन है? रोने वाले की सूरत बना ले, ये मुमकिन है? रोने वाली की है काहुलिया हैयत बना ले, मुमकिन है? लेकिन बुका हो ही नहीं सकता इतनी आसानी से, ये कब होगा? आप सोचे इस चीज के बारे में। मौलाए कायनात ने कहा, इसलिए अर्ज कर रहा हूं, बकौ अलैकुम। मैंने पहले कहा मुकदमे में कि नास का लफ्ज रखा है, औलाद नहीं,
खानदान वाले नहीं, वहां तो फिर भी आसान था। नास, लोग तुम पर रोए। अजीब है, कैसा रोएगा इंसान, क्या होगा? बस मैं इससे ज्यादा नहीं रोकूंगा आपको इस जगह पर। रोता कौन है? आंख, ये गलत है, आंख नहीं रोती। फिर क्या चीज रोती है? आंख से तो आंसू बहते हैं, आंसू बहना और रोना अलग अलग कैफियत है। पकड़ता कौन है? हाँ, मदद कौन करता है? हाथ, नहीं मदद, हाथ, हाथ का काम है जी अपने हाथ जाकर कुछ निकाल कर दे देना अगर कोई चाहे, इससे ज्यादा हाथ कुछ नहीं करता, मदद थोड़ी करता है हाथ, इसी तरह आंख भी है। दिल का काम है खून को पास करना दिन भर, इससे ज्यादा तो कोई काम नहीं है। फिर क्या है? कौन है जो रो रहा है? रोने पर कंट्रोल किसका है? आंख तो रोती नहीं, आंख से आंसू बहते हैं। रोते हैं आप, रोता हूं मैं, रोते हैं लोग। कौन सी चीज मुतासिर होगी जब इंसान रोएगा? कब मुतासिर होगी? इंसान की रूह। बस तो मैंने कहा था थोड़ा दकीक है मसला, लेकिन बस मैं आखिर मरहले पर आ गया। इंसान मुतासिर होगी इंसान की रूह, मुतासिर होगा इंसान का नफ्स। अब आप खुद महसूस कर रहे हैं कि इस जगह से एक दूसरा बाप खुल रहा है गुफ्तगू का जो नहायत दकीक है, लेकिन बस मुतासिर होगी इंसान की रूह। जब तक रूह में तासुर न पैदा हो, आंख से आंसू नहीं आ सकते। इस सलावात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। और ऐसा नहीं, आप ये ना समझिएगा कि हाँ मसलन अगर इंसान किसी को, इस जालिम किसी को पकड़ ले और उसके हाथ काटने लगे तो रोने लगता है, ये दूसरा मनाला है। वहां पर भी आप हाथ काट के उधर रखिए, फिर इस हाथ में सुई चुभोइए, सामने वाला नहीं रोएगा। वहां भी एहसास दर्द रूह की जिम्मेदारी है। अब ये बरहाल फलसफी मसाइल है, इसको नहीं छोड़ना चाहता, वहां पर भी ऐसा है, लेकिन मुतासिर होता है इंसान का नफ्स और इंसान की रूह तब आंखों में आशकाते हैं। वरना कहीं कोई मर जाए, हम सुनते हैं खबरें, आप दिन भर सुन रहे हैं, व्हाट्सएप ग्रुप पर आ रही हैं, पेपर में आ रही हैं, लेकिन कोई नहीं रो रहा। क्यों? क्योंकि रूह मुतासिर नहीं हो रही उसके जाने से। रूह कब मुतासिर होगी? जब उसका कोई रूहानी राबता हो। एक सलावत पढ़े ना मोहम्मद और आले मोहम्मद। रूहानी राबता मौजूद हो, जिस्मानी रवाबित और हैं। रूहानी रवाबित और हैं, जिस्मानी रवाबित में मुनाफिकत मुमकिन है। हर घर पे आने वाला जरूरी नहीं है कि हमारा दोस्त हो, हर सलाम करने वाला जरूरी नहीं है कि हमारा दोस्त हो, हर उठने बैठने वाला, हमारे साथ दाहिने बाएं रहने वाला, रहने वाले जरूरी नहीं है कि हमारे दोस्त हो। जिस्मानी रवाबित में मुनाफिकत मुमकिन है, लेकिन रूहानी रिश्तों में मुनाफिकत मुमकिन नहीं है। एक सलावात पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। रूहानी रवाबित में मुनाफिकत मुमकिन नहीं है, सवाल ही नहीं पैदा होता। क्या आप किसी से मोहब्बत करवा लें जबरदस्ती? मुमकिन ही नहीं है। यह ना समझिएगा कि दौलत से कोई मोहब्बत करवा लेगा, नहीं। कुरान मजीद इसके बिल्कुल बरक्स बयान कर रहा है, लव अनफक्त माफिल अर्द जमीया, जो भी जमीन में है अगर तुम सब इन्फाक कर दो फिर भी नहीं कर सकते, बल्कि परवरदिगार है कि अल्लाह बैन कुलूबहुम बैन कुलूबहिम, खुदा है जो उनके दिलों के दरमियान उल्फत पैदा करता है। यानी कुछ रूहानी रवाबित, कुछ रिश्ते ऐसे हैं जो इंसानों के बस में नहीं है। अब ये बहुत मैंने अर्ज किया पहले ही मरहले में कि निहायत तकलीफ है ये मरहला, और अब चूंकि वक्त में गुंजाइश नहीं है इसी जगह बात को रोक रहा हूं, बाकी कर्ज है इंशाल्लाह फिर कभी, कि ये इंसान के बस में नहीं है कि किसी के दिल पर राज कर ले, यह इंसान के बस में नहीं है।
मैं लाख चाहूं कि आपके दिल में समा जाओ, मुमकिन नहीं है। न मोहब्बत जबरदस्ती करवाई जा सकती है, न नफरत जबरदस्ती करवाई जा सकती है। रोना भी मोहब्बत का नतीजा है, यह जबरदस्ती हो ही नहीं सकती, कुछ भी कर ले इंसान। अब मैं जरा सा थोड़ी सी छोटी सी मिसाल के जरिए से अपनी बात को आखिरी मरहले पर बच्चे महसूस कर ले। आप देखिए, डॉक्टर के पास जाते हैं, क्या देता है वो? दवा देता है। खूब दवा खाने से इंसान ठीक होता है? का नहीं, इसके साथ शिफा भी होनी चाहिए। खूब वो कौन देता है? डॉक्टर दवा से ज्यादा कुछ नहीं दे सकता है या नहीं है? अगर कोई ये कहे कि अगर आप नहीं होते तो मेरा बेटा मर जाता, ये शिर्क है, ये शिर्क है। जनाब इब्राहिम कह रहे हैं वही दम मरीज तो फहुवा यशफीन, जब मैं मरीज होता हूं तो वो मुझे शिफा देता है। दवा देना और है, शिफा देना और है। मैं यहां से बैठा हुआ बोल रहा हूं आपके सामने, क्या दे रहा हूं? अल्फाज, इससे ज्यादा कुछ नहीं। तासीर नहीं दे सकता अल्फाज में, तासीर मेरे बस में नहीं है। अच्छा बोल लेना ही हुनर है, अगर खतीब बोल ले, इससे ज्यादा नहीं। तासीर कौन देगा? तासीर किसी और का काम है। तुम ये काम कर ही नहीं सकते, तुम ये काम कर ही नहीं सकते। इसी तरीके से मैंने दो मिसालें आपके सामने पेश की, इसी तरीके से किस अलहाजा पूरी जिंदगी को इस पर कयास करें कि बहुत से काम मियां बीबी के रवाबित में यही मुसीबत है। परवरदिगार आलम को जान गया कि उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत करार दिया। अगर आपस में ताल्लुकात वो हैं तो उसके मतलब ये नहीं है कि तुम रियाकारी से ठीक कर लोगे। नहीं, कोई और है जो इस काम को करेगा। खानदान की मुश्किलात में यही होता है, लेकिन हम उधर मुतवज्जह नहीं होते बल्कि अपने दुनियावी आंकड़ों को ढूंढ रहे होते हैं, इसीलिए दिन ब दिन हालात खराब होते चले जाते हैं। अब इस पर मुझे गुफ्तगू नहीं करना, जबकि अलबत्ता ये कौन मौला है कायनात का समाजी है, लेकिन इस वक्त मौका नहीं है बोलने का कि ये एक राबता है कि जो हमें महसूस करना चाहिए कि कुछ काम हमारे बस में है, कुछ काम हमारे बस में नहीं है, वो किसी और का काम है। मौला कायनात ने इसीलिए इस अम्र को पोशीदा रखा। अब ये भी कहना गलत है कि इसीलिए पोशीदा रखा, वो अपनी बात खुद जाने। ये नहीं कहा कि कैसे जिंदगी गुजारो, बल्कि ये कहा कि ऐसे गुजारो कि जब मर जाओ तो रोए। यानी अब इस चैप्टर को मौला ने अभी मख्फी रखा है, इसके लिए बड़ी मेहनत करना पड़ेगी कि कैसे जिंदगी गुजरे कि लोग मुतासिर हो। जब तक इंसान लोगों से रूहानी राबता न पैदा करेगा, उस वक्त तक मुतासिर करना बस की बात नहीं है। एक सलावत तो दे मोहम्मद और आले। बस अजीजों, इससे ज्यादा वक्त में गुंजाइश नहीं है। मैंने बात तो खत्म कर दिया कि जब तक रूहानी रवाबित न पैदा हो जाए, कैसे पैदा होंगे ये अलग मौजू है। ये बहुत ही अच्छा मौजू है, बहुत दिलचस्प मौजू है, बहुत जरूरी मौजू है, लेकिन अभी दामने वक्त में गुंजाइश नहीं। आप देखें दुनिया के उस सिरे पर कोई मरता है, दिल यहां मुतासिर होता है। ऐसे ही नहीं है ये सब, किसी भी दुनियावी आंकड़े में नहीं आता। ये कोई और है जो इस काम को अंजाम देता है। बड़े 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 करोड़पति मर जाते हैं, कोई पलट के पूछता नहीं कौन थे। और कुछ लोग ऐसे गुजरते हैं कि हर इंसान अफसोस कर रहा होता है। ये क्या है? आज जिनकी मजलिस में आप बैठे हैं, एक ऐसी ही शख्सियत थी जिसके रवाबित बाज लोगों से रूहानी थे। मैं तो बहुत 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 बाद में मिला, लेकिन मैंने उस राबते का एहसास किया। जितने लोग हैं आपने जो मजलिस से सुनी है, शुरू से आखिर तक सुनते चले आ रहे, हर आदमी ये कह रहा है बड़े अच्छे इंसान थे। ये कैसे होता है? ये कोई बिना वजह चापलूसी में नहीं कह रहा है, तो है भी नहीं सामने वाला। क्यों? लेकिन एक इर्तिबात कल्बी है जिसे महसूस किया जा रहा है, और जिस काम को अंजाम देते थे आपने देखा आखिरी वक्त तक देते रहे। यानी जो उनकी फील्ड थी
उस मैदान में उन्होंने कभी भी कदम पीछे नहीं हटाया। इस बुढ़ापे में, ज़ईफ़ी के आलम में भी उस काम को अंजाम दे रहे। लखनऊ वाले तो उससे बेहतर जानते हैं किस तरीके से उस काम को अंजाम देते रहे आखिरी वक्त तक। अब ये कहने का मौका नहीं है, लेकिन बिलाकर क्यों? इसलिए कि इर्तिबात कल्बी है, किसी बहाने से हो सकता है। डॉक्टर अपने मरीज से कभी कभी इर्तिबात कल्बी पैदा करता है, खतीब अपने सुनने वालों से, सुनने वाले अपने खतीब से कभी कभी इर्तिबात कल्बी पैदा करते हैं। जब तक यह इर्तिबात पैदा ना हो जाए उस वक्त तक जिंदगी का लुत्फ ही नहीं आता। और बस मैं बात को इसी जगह पर रोक रहा हूं। हाँ अज़ीज़ो, एक ऐसी शख्सियत हमारे दरमियान से उठ गई। हमें ये नहीं था कि हम इस तरीके से बैठ के इतनी जल्दी उनकी मजलिस पढ़ेंगे। हम सब उन्हें डैडी कहा करते थे। यकीनन एक अजीब कैफ शख्सियत के मालिक, कम से कम मैंने तो कभी इनकी उनकी बुराई ये वो करते कभी नहीं सुना। जब भी गुफ्तगू होती थी तो मसले को हल करने के बारे में सोचते थे। अगर किसी ने कुछ कहा भी फला साहब ऐसे, तो उसको सुलझाते थे, नहीं असल में मुश्किल ये है लिहाजा ऐसे बात कर रहे हैं। क्या है ये? ये इर्तिबात कल्बी है, एक इर्तिबात रूही है जो हमें पैदा करना चाहिए। तो यही वजह, वरना तो सभी को है। इसमें कोई वो नहीं है कि वो चले गए तो खूब जाना, तो है आज वो गए कल हम जाएंगे, उसमें कोई खास बात नहीं है। लेकिन खास यही है कि मृत्युम बकौ अलैकुम, कितने सिफात का मालिक। और जितनी तमन्नाएं थी, आप देखते ना इस बीमारी में लोग इसी को सोच रहे होते हैं कि हमें गुस्ल कफन नहीं मिलेगा। वो भी सोच रहे थे, कहते थे मरने से नहीं डरता हूँ, डरता इसलिए होंगे जनाजे की बेहरमती होती है जी, न गुस्ल न कफन। जबकि गुस्ल कफन का कोई ताल्लुक मरने वाले से नहीं है, उससे क्या मतलब? हम पर वाजिब है कि उसे गुस्ल दें, हम पर वाजिब है कि उसे कफन दें। वो तो जो करके गया वो गया, अब इस वक्त इसके बयान का मौका नहीं है। हमारा वाजिब तर्क हुआ है उसका नहीं, लेकिन इंसान बिलाकर सोचता है खुदा ने इस तमन्ना को पूरा कर दिया, गुस्ल कफन हो गया। देखा जनाजा भी उठा, एहतमाम से उठा, तमाम पाबंदियों के बावजूद लोगों ने शिरकत की। मरहूम के बेटियां हैं, जोजा हैं, भाई हैं, उनको पुरसा देना है आपको। आज आप सब बैठे हुए इसीलिए कि हम इस गम में शरीक हैं। एक मरने वाला चला गया, उसके गम में हम शरीक हैं। सब कुछ हुआ, एक बेटी यहाँ मौजूद नहीं थी, लेकिन आज दुनिया तरक्की याफ्ता है, कदम कदम पर देख रही थी, अब गुस्ल हो रहा है, अब कफन हो रहा है, अब जनाजा उठ रहा है, अब दफ सब सारी चीजें हो रही हैं। इंसान को खलता जरूर है कि हम मौजूद नहीं है, लेकिन जब देख लेता है या पता चल जाता है तो सुकून मिल जाता है कि सब हो गया। जोजा के लिए भी सख्त होता है, उम्र का साथ था, एक उम्र गुजारी जाती है इस रिश्ते के साथ, और अचानक ये चीज आ जाए। लेकिन बिलाखिर इस दुनिया से बार बार कह रहा हूं, जाना तो है ही, कौन पहले जाता है मियां बीवी में पता नहीं होता। अगर बीवी पहले जा रही है तो शौहर के लिए सख्त है अली इब्न अबी तालिब के तरीके से, और अगर शौहर पहले जा रहा है तो जोजा के लिए सख्त है रबाब के तरीके से। इस कायनात से बिलाखिर जाना तो है सबको, लेकिन जो कुछ सोचा जा रहा था, ऐसे में से गुफ्तगू हो रही थी, जब हॉस्पिटल में है तो जब बात कर रहे हैं उसके दरमियान की गुफ्तगू है, और इंसान दिलासा देता है कि आप ठीक हो जाएंगे, परेशान ना हो, कह रहे नहीं नॉट पॉसिबल। यानी पता चल गया कि अब हमारा वक्त आ रहा है। घर से जा रहे हैं तो सारी चीजें दिखा करके जा रहे हैं, यहाँ ये रखा है, वहां वो रखा है, ये फला कार्ड है, वो फला चीज है, एहसास जिम्मेदारी देंगे।
एहसास जिम्मेदारी को महसूस करे, मेरे बाप मेरे बच्चे इस हद तक भी परेशान न होने पाए, मेरी सोचा इस हद तक मुश्किल का शिकार ना होने पाए, वो भी है कभी कहीं पर गुफ्तगू कर रहे हैं, कहीं ये लोग तो मुझे जन्नत ले जा रहे हैं, अब मेरा ठीक होना मुमकिन नहीं है, ये क्या है? ये एक एहसास है जो हर मरने वाले को हो जाता है, जो भी आले मोहम्मद का चाहने वाला है उसको मरने से पहले ये एहसास हो जाता है कि हम दुनिया से जाने वाले हैं, हमें ट्रांसफर किया जा रहा है, हमें मुंतकिल किया जा रहा है, वक्त में गुंजाइश नहीं रह गई, वरना इस उम्र पर मैं और गुफ्तगू करता आपके सामने, ये एहसास इंसान को हो जाता है। सबने देखा, वसीयतें भी करके गए, अपने पैरों से गए, अपने आप से गए, जाने के बाद तबीयत खराब से खराब तर होती चली गई, लेकिन इस पुराशोर दौर में गुस्ल भी दिया गया, कफन भी पहनाया गया, सारी बातें हुई, जनाजा भी उठा, लेकिन जाने कुर्बान हो जाए, जाने कुर्बान हो जाए उन बेटियों पर, उस सौजा पर जो करबला के मैदान में अपने बाप को भी देख रही है, अपने बेटे पशुवार को भी देख रही है। वसीयतें हो रही थी कि यहाँ ये रखा है, वहां वो रखा है, लेकिन मैं आवाज दूंगा डैडी, जब आप जा रहे थे यहाँ से घर से तो मुतमईन थे ना, हमारे घर वाले सुकून से आए, अरे इन्हें कोई असीयत देने वाला नहीं है, इन्हें कोई परेशान करने वाला नहीं है, कितने सुकून के माहौल में आपने चीजों को बताया, आपने वसीयतें की, लेकिन हाय एक जाने वाला जब खैमे से निकल रहा था, वसीयतें उस आलम में कर रहा था जिसे पता था अभी तमाचे लगेंगे, अभी ताजियाने लगेंगे, अभी कोई चादर छीनेगा, अभी कोई नैजे की अनीच बोएगा, अभी कोई बिस्तर उठाएगा, लेकिन उसके बाद भी वसीयत कर रहा था, किसकी वसीयत? बहुत सी वसीयतें हैं, लेकिन आपको मौला ने बुलाया नहीं, बल्कि आवाज दी सज्जाद, जब कहते शाम से छूट के वतन जाना, हमारे चाहने वालों को सलाम कहना, और कहना शर्त वफा ये है कि जब पानी पीना तो मेरी प्यास को याद कर लेना, और कभी खुद कहता है शियती महमा शरीफ तुम माज बिन फज करोनी और समय तुम गरीब बिन और शहीद इन फंद बोनी लई तक उम्फियों में आशूरा जमियां तन दोनी कई फास तस्तील तिफली फाबा हुआ यार हमूनी, अरे काश तुम होते और देखते मैं अपने बच्चे के लिए कैसे पानी मांग रहा। मैं अपने बच्चे के लिए कैसे पानी मांग रहा था और लोग पानी देने को मना कर रहे थे, बस अभी तो वैल्यू तमाम हो गई, कल ताजियत के दौरान ये गुफ्तगू हुई कि हमें इस बात का कलंक रह गया कि हम हॉस्पिटल न जा सके, कम से कम आखिरी बार पानी पिला लेते, हमारे डैडी को प्यास बहुत लगती, जैसे ही ये जुमला सुना दिल तड़प गया, हाय अरे यही तो वजह थी, यहाँ कम से कम अच्छे माहौल में अगर पानी हम न भी पिला सके तो सामने वाला प्यासा तो न गया, लेकिन वहां बस आखिरी जुमले, जैसे ही हुसैन इब्ने अली घोड़े से गिरे, जब पुष्ट फरस पर संभल न सके तो घोड़े की गर्दन में बाहे डाल दी, ए अस्म बाबा मुझे वहां पहुंचा दे जहां मेरी मां मुंतजर है, आए एक जगह पर जमीन को देखा, हाँ ये वही जमीन है, पुष्ट फरस से जमीन की तरफ चले, जब तक खड़ा रहा गया बैठे नहीं, जब तक बैठा रहा गया लेटे नहीं, जब जमीन पर लेट गए, जुलझना सोच रहा है अब क्या करूं, कभी तीर निकालता है मुंह से खींचता है, कभी दुश्मनों पर हमला करता है, जब ये दो जिम्मेदारी पूरी कर चुका तो शायद ये सोचे, अरे
مرتا تھا اس کی خبر شہادت مولا لے جاتے تھے, اب میرا مولا گر گیا. بھائی بہنوں کو کون بتائے, زوجہ کو کون بتائے, بیٹیوں کو کون بتائے, اب تو کوئی نہ رہ گیا, خود خیمے کی طرف چلا, کہتا ہوا چلا, اولی ماں من امتین قد قتلت ابن بنت نبی ایک. ارے ظلم ہو گیا, ظلم ہو گیا, اس امت نے اپنے نبی کے بیٹی کے بیٹے کو قتل کر دیا. بس آخری جملہ مجلس تمام ہو گئی, اپنے نبی کے بیٹی کے بیٹے کو قتل کر دیا. جیسے ہی آیا امام زمان کہتے ہیں میں اس منظر کو کیسے بھول جاؤں, جب خالی گھوڑا میدان سے خیمے تک آیا, بیویاں خیمے سے باہر آئی, دیکھا زین ڈھلا ہوا گھوڑے سے نپٹ گئی. اے میرے بھائی کے گھوڑے, میرے بھیا کو کہاں چھوڑا, کوئی کہہ رہا تھا میرے وارث کو کہاں چھوڑا, کوئی کہہ رہا تھا میرے آقا کو کہاں چھوڑا. اسی عالم میں بس آخری فقرہ, اسی عالم میں ایک بچی خیمے سے باہر آئی, اپنے بابا کے گھوڑے کو غور سے دیکھا, یہ نہیں پوچھا کہ بابا کہاں ہے, یہ نہیں پوچھا کہ بابا مارے گئے یا زندہ ہے, بلکہ کہتی ہے یا جواتا ابھی, اے میرے بابا کے وفادار گھوڑے ہل سکیا ابھی, ہل سکیا ابھی, ہم قتل ہوا دشانا, میرے بابا کو پانی ملا تھا یا میرا بابا پیاسا مارا گیا. مطلب یہی تو تھا اے زلجنا, میں سمجھ گئی کہ میں یتیم ہو گئی, مجھے پتا ہے بابا مارا گیا. صرف اتنا بتا دے میرا بابا پیاسا گیا یا با. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ألا لعنة الله على القوم الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي رضا بقضائك وتسليما لأمرك, لا معبود سواك يا غياث المستغيثين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا أرحم الراحمين. الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا. پروردگارہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو ان بزرگوار کے لیے سبب زینت قرار فرما. پروردگارہ ہم سب کو معرفت محمد اور آل محمد سے سرفراز فرما, شفاعت محمد اور آل محمد سے بہرمند فرما. دنیا اور آخرت میں ایک لمحے کے لیے بھی محمد اور آل محمد سے جدا نہ فرما. پروردگارہ ہم سب کو محمود اور آل محمد کے ساتھ محشور فرما. پروردگارہ بحق محمد و آل محمد ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما, دنیا اور آخرت میں ہمارے عیوب کی پردہ پوشی فرما, مریضوں کو شفا عطا فرما, مرحومین کی مغفرت فرما. ان مرحوم کے اصال ثواب کے لیے یہ مجلس ہے, ان کے درجات کو بلند فرما, ان کو جوار معصومین عطا فرما, ان کے بازماندگان کو صبر و اجر مرحمت فرما, پرچم اسلام کو سربلند فرما,
پرچم کفر و نفاق و شرک و سرنگوں فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، مراجع کرام خصوصاً رہبر کے سائے کو ہم سب کے سروں پر دوام فرما۔ پروردگارہ جہاں جہاں بھی محمد اور آل محمد کے چاہنے والے سب کے دین و ناموز، جان و مال، عزت اور آبرو کی حفاظت فرما۔ دشمنان محمد اور آل محمد اگر قابل ہدایت نہیں ہیں تو جس لباس میں بھی ہیں رسوائی و ذلت کے ساتھ نیست و نابود فرما۔ پروردگارہ اس قلیل ذکر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ حضرات ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر بالعموم تمام محمد اور آل محمد کے چاہنے والے اور بالخصوص سید محمد مہدی زیدی ابن سید محمد تقی زیدی اور بالاخص مدافعان حرم زینبی کے شہداء کے لیے ایصال فرما دے۔ یا حسین ہم نہیں ہوں گے یہ کہتے تھے شہ والا کے لیے کون آئے گا
बाजू
बहन के बाजू को जब चूमने लगा कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। ये सुन के बिन्त फातिमा जहरा तड़प गई, बोली गला बढ़ाओ बस अब जल्द याखी। अम्मा की बात आज मुझे याद आ गई, मैं बोस लूं वहां के चलेगी जगह छुरी। जैनब ने बढ़ के चूमा बरादर का जब गला, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। कहने में आके शाह ने जब अलविदा कहा, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। बेटी को जब सुपुर्द बहन कर चुके इमाम, लो करमला से कहते थे खुद अश्क बावफा, रहना खुबी के पास रखेंगी तेरा ख्याल। गुर्बत है तुम खुबी से न करना कोई सवाल। ये कह के मांगा माँ का जो कुर्ता सिला हुआ, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। भाई को तन्हा देख के जैनब तड़प गई, बैठी हुई हुसैन के नजदीक आ गई, और फिर रकाब थाम के बोली अशाहदी। लो मैं सवार करती हूँ अब्बास घर नगी। वाइज हुआ सवार जो जगरा का लाडला, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। कहने में आगे शाह ने जब अलविदा कहा, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। कहने में आगे शाह ने जब अलविदा कहा, कोहरा मच गया, कोहरा मच गया। नौ से أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون مرحوم مغفور عزادار سید الشہداء سید محمد مہدی زیدی ابن سید محمد تقی زیدی مرحوم کے صالح ثواب کی اس مجلس میں خاکسار سید رضا عباس زیدی حاضر ہے۔ مومنین اکرام، نوحہ شروع کرنے سے پہلے دعا کرتا ہوں مولا مرحوم مغفور سید محمد زیدی کہ خانوادے کو صبر جمیل عنایت فرمائے، مولا مرحوم محمد مہدی زیدی کے درجات کو بلند فرمائے، سرکار سید الشہداء علیہ السلام میں جگہ عنایت فرمائے۔ ایک نوحے کا حکم ہوا خانوادے کی طرف سے، وہ میں برائے سال ثواب پیش کر رہا ہوں۔ ہائے حیدر کے جنازے پہ عجب منظر تھا، بیٹیاں قدموں سے لپٹی تھیں، بسد آو بکا، بڑھ کے شبر نے جو چہرے سے
कफन बंद किया, देख कर भाई के चेहरे को ये ज़ैनब ने कहा, रुख से एक बार कफन और हटा दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया, रुख से एक बार कफन और हटा दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। अरे आज बाबा जो मेरे घर से चले जाएंगे, फिर मुझे शाम गरीबों में नजर आएंगे, इतने दिन कैसे गुजारूंगी बता दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। एक दिन रसूल खुदा तशरीफ लाए, फरमाया बेटी जहरा, बेटी बतूल, मैं अपने बदन में ज़ौफ महसूस कर रहा हूँ, अपनी चादर मुझे उड़ा दे। जनाब ज़ैनब ये मंज़र देख रही हैं, फरमाती है मौला अली के जनाजे पे, हाय जैसे अम्मा किरदा में थी शिफा नाना की, क्या ये मुमकिन है कि उठ जाए मेरे बाबा भी, मेरी चादर मेरे बाबा को उड़ा दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। हाय शबीर से ज़ैनब ने कहा रो रो कर, सूना लगता है अमा में के बिना बाबा का सर, सर पे बाबा के अमामा तो सजा दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। अजीब अजीब मिसरा रोने वालों के लिए नजर कर रहा हूं। बेटियों को बाप से बड़ी मोहब्बत होती है, बाप की चीजें संभाल संभाल के रखती हैं। जनाब ज़ैनब क्या चीज मांग रही है, खून बाबा की जब से वो गिरा था जिस पे अपने बाबा की निशानी में बना लूंगी उसे, अरे मेरे बाबा का मुसल्ला मुझे ला दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। कैसे बतलाए ये दिल गम से फटा जाता है, क्या जुदा बाप से होकर भी जिया जाता है, अपनी बहनों को फकत इतना बता दो भैया,
मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया, आ रही होंगी बकैया से सदा सुन के मेरी सर पे बाबा के न पड़ जाए नजर अम्मा की जख्म अम्मा की निगाहों से छुपा दो भैया मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। बीबी मुलबनीन ने क्या फरमाया मौला अब्बास से, बेटा अब्बास तू कनीस का बेटा है, कभी शहजादियों को बहन कह के ना पुकारना, हमेशा शहजादी कहना आकाजादी कहना लेकिन कभी बहन ना कहना। मौला अली का जनाजा रखा है, इस वक्त मौला अब्बास कहाँ मौजूद है और शहजादी ज़ैनब कैसे याद कर रही हैं। हाय गम बाबा के तड़पता है जरा देखो तो, गम बाबा के तड़पता है जरा देखो तो, दूर बैठा है बुला लो मेरे गाजी को, अरे पास कुछ देर तो बाबा के बिठा दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। घर से जाता था जनाजा जो अली का बाहर, घर से जाता था जनाजा जो अली का बाहर, बेटियां कहती थी जीशान रजा रो रो कर, आखिरी बार तो बाबा से मिला दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। रुख से एक बार कफन और हटा दो भैया, मेरे बाबा का मुझे चेहरा दिखा दो भैया। दुआ करता हूँ मौला इन आंसुओं को मरहूम मकफूर सैयद मोहम्मद जैदी इब्ने सैयद मोहम्मद तकी जैदी के नाम आया माल में दर्ज फरमा। मेरे मालिक जितने मोमिनीन इस मजलिस को समाअत फरमा रहे उनकी जो भी परेशानी उनको ख़त्म फरमा। मैं बाप की इस मोहब्बत के साथ हमारे वालदैन कुर्बान हो जाए मौला हुसैन की उस 4 साल यतीमा पर जिसका नाम सकीना है, जो आज भी जिंदान शाम में प्यासी है। बस मैं पुरसा पेश करने के लिए रोने के लिए नोहे के चंद अशआर पेश कर रहा हूँ। ये वो मौका है जब छोटी शहजादी को अपने बाबा का सर जिंदान शाम में मिला और शहजादी ने जो बयान किए हैं वो मैं पेश कर रहा हूँ, रोने वालों की नज़र कर रहा हूँ, मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए पेश कर रहा हूँ। तश्त में शाह का सर कैद में जब लाया गया, रोके चिल्लाई सकीना दर जिंदान खुला, नब्ज से हाथ हटाओ जरा अम्मा देखो, मैं ना कहती थी के आए हैं पिदर लेने को, गोद में बाप का सर ले के सकीना बोली, बाबा एक बार भी तुमने ना खबर ली मेरी,
बाबा एक बार भी तुमने ना खबर ली मेरी, तुम बिन कई रातों से मैं सोई नहीं बाबा, अरे क्या याद सकीना तुम्हें आई नहीं बाबा, तुम बिन कई रातों से मैं सोई नहीं बाबा, फरमाया था ये आपने मट्टी पे सुला कर सो जाना जहां तुझको सुलाए तेरी मादर, ये देखिए बैठी हूं मैं जिंदा की जमीन पर, अरे मैं आज भी इस बात को भूली नहीं बाबा, तुम बिल कई रातों से मैं सोई नहीं बाबा, इस चार साला यतीमा से जिंदा ने शाम में कोई मिल आया है, कौन मिलने आया है जनाब सकीना से, अरे मैं कैसे कहूं कैसी थी उस वक्त गरीबी, मिलने को हमें आई थी जब हिंद की बेटी पहने पहने हुए कानों में वो मेरे ही गोहर थी, अरे रमला से मगर कुछ भी मैं बोली नहीं बाबा, तुम बिल कई रातों से मैं सोई नहीं बाबा। कयामत का मिसरा है, रोने वाले रो रहे हैं, यकीनन मेरा दिल कह रहा है जनाब सकीना के मसाइब पे हर मोमिन की आंख रोती है, लेकिन सख्त मसाइब माफ़ी मांग के पढ़ रहा हूँ, अगर दिल पे ठेस लगे तो मुझे माफ़ करेंगे, मेरे मौला का हुक्म है जो हमारे मसाइब को छुपाएगा खुली और शिमर के साथ मशहूर किया जाएगा। एक मोड़ पे ज़ालिम ने सताया मुझे ऐसे, ले आया मुझे वो सरे अब्बास के आगे, और सामने उनके मुझे मारे थे तमाचे, सब सह गई चुपचाप मैं रोई नहीं बाबा, तुम बिल कई रातों से मैं सोई नहीं बाबा, अरे देता था सजा शिमर यूं बालों से पकड़ कर, दौड़ाए चला जाता था रहवार से तो गर मजबूर थी दौड़ूं युगी घोड़े के बराबर, अरे हालत वो मेरी आपने देखी नहीं बाबा, तुम बिल कई रातों से मैं सोई नहीं बाबा, अकबर कहा बीबी ने कमर खम हुई मेरी, दादी की तरह छाई है बालों पे सफेदी, फिजा की तरह छाई है चेहरे पे ज़ईफ़ी,
अरे अब जीने की ख्वाहिश भी तो बाकी नहीं बाबा, तुम बिन कई रातों से मैं सोई नहीं बाबा। परवरदिगार तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का जिक्र का वास्ता, इन आंसुओं को मरहूम मकफूर सैयद मोहम्मद मेदी जैदी इब्न सैयद मोहम्मद तकी जैदी के नाम आया माल में दर्ज फरमा, हमारे नाम आया माल में दर्ज फरमा, हमारे मरहूमिन के नाम आया माल में दर्ज फरमा, मेरे मालिक सैयद मोहम्मद मेहदी जैदी के दराजात को बुलंद फरमा, आलाइलीन में जगह इनायत फरमा, सरकार सैयद शौदा को उनसे राजी खुशनूद फरमा, मेरे मालिक जो करबला जाने के मुतमन्नी इसी साल करबला की ज्यारत से मुशर्रफ फरमा, मेरे मालिक जितने बीमार हैं बीमार मदीना बीमार करबला के सदक़े में शिफाए कामला वाजला इनायत फरमा, मेरे मालिक जो रोज़गार की वजह से परेशान हाल है मेरे मालिक उनको बेहतरीन रोज़गार इनायत फरमा, मेरे मालिक करोना वायरस की वबा से तमाम मोमिन तमाम इंसानियत को महफूज फरमा, मेरे मालिक जब हम इस दुनिया से जाने लगे हमारे कान में आवाज़ आया दुनिया छोड़ने वाले हुसैन की मात उससे राज़ी हो गई, जनाब सैयदा को हमसे राज़ी खुश फरमा, मेरे मालिक इस जिक्र के वारिस बार बार का कुछ ज़हूर इनायत फरमा, इन्नल्लाहा मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद।